हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था यूनिवर्सल का एक होम थिएटर लिया था मैंने, पुराना किसी कबाड़ी से लिया था। दोस्तों, उस टाइम सिर्फ वो आपको रिव्यू किया था, उसको दिखाया गया था, लेकिन आज की इस वीडियो में उसको हम बजा कर देखेंगे। उसकी मैंने साफ़ सफाई की है, तो उसको चलो देखते हैं बजा कर क्या बजता है वो नहीं बजता है। चलो चलते हैं हमारे स्पीकर की तरफ। दोस्तों, ये है वो यूनिवर्सल का होम थिएटर जो मैंने कबाड़ी से लिया था। 2.1 होम थिएटर है। इसकी मैंने थोड़ी सफाई की है, गीले से कपड़े से इसको थोड़ा साफ़ किया, तो अब थोड़ी ही कंडीशन आपको अच्छी दिखाई दे रही होगी। पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं कैसी कंडीशन थी, अब थोड़ा ठीक लग रहा है। चलो एक बार इसको पावर सप्लाई देकर देखते हैं। अभी पावर ऑफ है, इसको ऑन कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ब्लूटूथ आ चुका है। अब हमारे दूसरे फ़ोन से इसको एक बार कनेक्ट करेंगे। ये देख सकते हैं आप दोस्तों, मैंने इसको पहले पेयर कर लिया था। इसका जो ये सेटेलाइट स्पीकर है ये कनेक्ट नहीं किया है, तो इसके पीछे की साइड ऑडियो आउटपुट में हम इसका कनेक्शन कर देंगे। आप सुन सकते हैं दोस्तों, आवाज़ आ रही है स्पीकर से। ये स्पीकर नहीं जोड़ा है क्योंकि इसकी वायर टूटी थी, तो इसकी वायर भी नहीं जोड़ेंगे और इसको लगा कर देखेंगे। पहले इसको एक बार चला कर देखते हैं कैसी आवाज़ इसकी सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। दोस्तों, इस स्पीकर में ओनली ये जो सैटेलाइट स्पीकर है, सिर्फ इस में से आवाज़ आ रही है। इसका जो बेस वाला जो सब वूफर अंदर से वो काम नहीं कर रहा है, यानी कि इसकी बेस नहीं बज रही है। तो चलो दोस्तों, एक बार इसको पीछे से खोल कर देखेंगे। ये जो पीछे वाला बैक है, इसके अंदर इसका सब वूफर लगा हुआ है, तो इसको एक बार खोलेंगे और आपको दिखाएंगे कि वो बज रहा है या नहीं बज रहा है, क्या दिक्कत है। दोस्तों, इसके सारे स्क्रू खुल चुके हैं, तो इसको एक बार बाहर निकाल कर देखते हैं। दोस्तों, देख सकते हैं आप, पीछे वाला जो पोर्शन है वो खुल चुका है। दोस्तों, ये इसका एम्पलीफायर बोर्ड है। एम्पलीफायर बोर्ड का आपको नंबर दिखा देते हैं, AE1594 इसका मॉडल नंबर है। आप देख सकते हैं किस प्रकार का
एम्पलीफायर बोर्ड है। दोस्तों ये है इसके अंदर सबवूफर, 4 इंची का सबवूफर लगा हुआ है इसके अंदर। दोस्तों मैंने सबवूफर को भी खोल लिया है, अब इसको बाहर निकालते हैं, देखते हैं कहीं वायर तो टूटी हुई नहीं है। इसकी डिटेल भी आपको दिखाते हैं दोस्तों सबवूफर की, क्या कुछ मेंशन है इसके ऊपर। यूनिवर्सल 1K 2018 और इसकी वोल्टेज दोस्तों देखते हैं अंदर। ये दोस्तों देखिए, एक अलग से स्टिकर और लगा हुआ था इस स्पीकर की डिटेल सबवूफर की। ये देखिए दोस्तों 4 ओम 30 वाट का स्पीकर है। ये दोस्तों इधर लगी हुई थी ये, इसको वापस लगा देते हैं। ये दोस्तों नहीं चिपक नहीं रही है तो इसके अंदर ही लगा देते हैं इसको। दोस्तों एक बार इसको फिर से चला कर देखेंगे ये चलेगा या नहीं। दोस्तों सबवूफर में कहीं से भी कोई मूवमेंट नज़र नहीं आ रही है। दोस्तों सबवूफर में कोई भी मूवमेंट नहीं है, शायद ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है इसमें कुछ दिक्कत है। दोस्तों बस आज की वीडियो में आपको यही दिखाना था, इसको चेक करना था कि इसके कौन सी यूनिट बज रही है कौन सी नहीं बज रही है। तो जो हमारी ये स्पीकर हैं छोटे वाले ये तो बज रहे हैं। अभी छोटे का एक वायर जोड़ना है बाकी भी है, इसको भी जोड़ कर देखेंगे। तो दोस्तों इसमें जो ये सबवूफर है ये काम नहीं कर रहा है, मतलब ये जो इसका बोर्ड है एम्पलीफायर बोर्ड है इसकी वजह से शायद इसमें कुछ दिक्कत है। दोस्तों अभी तो इसको एक बार फिर से पैक कर देंगे और आगे आने वाली वीडियो में इसको एक बार रिपेयरिंग भी करेंगे, तब देखेंगे इसमें क्या कुछ दिक्कत है और इसको ठीक करेंगे। दोस्तों आपने देखा कि ये सबवूफर तो चल नहीं रहा है, बाकी जो स्पीकर है ये ठीक है, ब्लूटूथ इसका सही काम कर रहा है, यानी कि चालू कंडीशन में है, लेकिन इसके सबवूफर जो यूनिट है वो काम नहीं कर रही है। इसका एम्पलीफायर जो बोर्ड है उसमें प्रॉब्लम है या फिर सबवूफर में कोई दिक्कत है, वो आगे जो वीडियो बनाएंगे उसमें आपको दिखाएंगे क्या दिक्कत है इसमें और इसको ठीक करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, आपको बताना था इसके बारे में कि हमने जो पुरानी चीज़ ली थी उसमें क्या दिक्कत है, सही वो चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो दोस्तों आपने देखा इस वीडियो में, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।